नमस्कार दोस्तों, रॉकिंग टिप्स एंड ट्रिक्स चैनल में आपका स्वागत है। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे वीडियोस को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो दोस्तों, आज का टॉपिक है खांसी, कोल्ड और कफ से छुटकारा पाएं। दोस्तों, आज के टॉपिक से ही आपको पता चल जाता है कि आज मैं आपको एक ऐसा नुस्खा बताने जा रही हूँ जिससे आप कोल्ड, कफ और खांसी से छुटकारा पा सकते हैं। तो दोस्तों, इसे बनाने के लिए हमें चाहिए अदरक, शहद और गुनगुना पानी। आपको क्या करना है, ये अदरक को थोड़ा सा लेना है और पानी में 15 मिनट तक बॉईल करना है। बॉईल करने के बाद में आपको इस तरह से पीस लेना है। दोस्तों, मैंने इसे पहले से पीस लिया, आप देख सकते हैं। और फिर हमें इसे एक चम्मच से एक रुमाल या एक कपड़े में इस तरह से निकाल लेना है। आप देख सकते हैं, मैंने इसे निकाल लिया है और फिर इसे ऐसे बांध कर निचोड़ लेना है। दोस्तों, आप देख सकते हैं, ये अदरक का रस है और आपको इसे निकाल लेना है। ये देखिए, मैंने इसे निकाल लिया है और फिर इसे आप फेंक दीजिए। और ये जो पानी के अंदर आपने अदरक का रस डाला है उसके अंदर 1 चम्मच हनी यानी 1 चम्मच शहद डालना है। ये दोस्तों, आप देख सकते हैं, मैंने ये शहद डाल दिया है और इसे आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है। दोस्तों, ये बहुत फायदेमंद है, आप इसे जरूर ट्राई करें। आपको इसे 1 वीक तक करना है, लेकिन 2 दिन में आपको रिजल्ट मिल जाएगा। आपको जो सर्दी खांसी हुआ है वो भी एकदम अच्छे से चला जाएगा। इसे आप जरूर ट्राई करें। दोस्तों, आप देख सकते हैं, ये हमारा ड्रिंक तैयार है। आपको इसे सुबह, दोपहर, शाम को लेना है। 3 टाइम दिन में आप इसे जरूर ट्राई करें और अपने अंदर फर्क जरूर आपको मिलेगा। तो दोस्तों, आज का वीडियो आपको कैसा लगा ये आप हमें कमेंट द्वारा बताएं और हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। दोस्तों, ये जो आपको इधर वीडियो दिख रहे हैं और ये जो आपको इधर सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, इसे दबाना भी आप ना भूलें। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।